हेलो फ्रेंड्स, मिलिए हमारे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों से। ये जा रहे हैं आज फर्स्ट टाइम कैंपिंग के लिए हमारे साथ। और रिवर्स करो कैमरा, अपने चेहरा भी दिखाओ। तो हमारी कैंपिंग की न्यू एडिशंस, ये 3 प्यारे प्यारे बच्चे। तो आज इनके साथ हम बेहतरीन वाली कैंपिंग करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं, धीरे धीरे आपको दिखाते हैं आगे। चलिए तो फ्रेंड्स, मेरे इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ हम एक छोटे से ट्रिप पर निकल रहे हैं। ट्रिप क्या है दोस्तों, बिल्कुल 20 किलोमीटर अराउंड घर से है हमारे। तो कुछ हमारे कैंपिंग के साथी वहाँ पर हमें मिलने वाले हैं। और आज आपको जैसे कि मैंने बताया कि मैं सिर्फ और सिर्फ मैं और मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हमारे साथ इस ट्रिप पर रहेंगे। तो क्या क्या चेंजेस रहेंगे, कैसा रहने वाला है, कैसा ये अनुभव होगा, तो ये अब जाकर ही पता चलेगा। तो चलते हैं दोस्तों, चलिए। तो दोस्तों, जरा हटके वाली कैंपिंग स्टार्ट होने वाली है आज। और अब ये हम एंटर करने जा रहे हैं राजा जी नेशनल पार्क के लिए। और ये जंगल है, आज कैंपिंग होगी, जंगल कैंपिंग। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देखते हैं कि कैंपर बंधु से एक पर्सन मिसिंग है। और रीज़न ये है कि चेतन जी को दिल्ली जाना था, कुछ पर्सनल काम था, तो इसलिए डेफिनेटली वो मिस करने वाला है। और जितना अभी ये स्टार्ट हुआ है जंगल, उससे ही मुझे बहुत ही प्यारी फीलिंग आ रही है कि बहुत मज़ा आने वाला है आज। तो चेतन की जगह जो ड्राइविंग सीट पर हैं इस समय, मैं उन पर कैमरा नहीं डाल रही हूँ दोस्तों। थोड़ा सा शाई बच्चा है, पर हाँ डेफिनेटली कैंपिंग पर आया है तो थोड़ी देर, कितनी देर अपनी सूरत छिपाएगा। तो आप लोग उसको जल्दी ही मैं आप लोगों से इंट्रोड्यूस कराऊंगी। तो अभी तो नज़ारों का मज़ा लीजिए मेरे साथ। कितने सारे, और तो रास्ता बहुत ही ऑफ रोड है फ्रेंड्स, और जंगल है, और इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। नदी है, बीच बीच में काफ़ी ज़्यादा गहरी है, और कहीं कहीं बिल्कुल ड्राई। तो आप बस एंजॉय कीजिए रास्तों का, मज़े लीजिए। फ्रेंड्स, जब से जंगल में एंटर किया है, ये मोर हमें बहुत जगह हम इन्हें स्पॉट कर चुके हैं। बहुत सुंदर लग रहे हैं, कितने खूबसूरत, देखिए। ओके। क्या बात है। मैं हूँ एडवेंचरस सत्या। देख लीजिए, देख लिया ना, एडवेंचरस सत्या। हाँ, खिलाड़ी का खिलाड़ी। खतरों का खिलाड़ी। खतरों का खिलाड़ी, अच्छा। और वो खतरों का खिलाड़ी। कैंपर बंधु में चढ़ गया भाई। वैन में। चलो भाई, वो देखो सामने महल दिख रहा है आपको, मैं हूँ आपका गाइड। आपको पता है यहाँ पे रोड सुनाई दी थी परसों। अच्छा, हाँ, और यहाँ तो है ना टाइगर, यहाँ पे तो है, फुल यहाँ पे है, ऑन, हाँ। फुल ऑन। तो दोस्तों, यूं तो कैंपिंग की परमिशन जंगल में नहीं मिलती है, और ये एक रिजॉर्ट की ओपन पार्किंग है।
तो वहाँ आज होने वाली है हमारी कैंपिंग, जंगल का जंगल, कैंपिंग की कैंपिंग। तो दोस्तों ये देखिए, ये है स्पॉट, एकदम ओपन एरिया है ये, हम जंगल में ही हैं फ्रेंड्स। तो बहुत बहुत थ्रिल होने वाला है, थ्रिलिंग, मज़ा आएगा। आज फुल मून है, यहाँ जो है दोनों हाफ मून है जो भी है, और वुल्फ बनता है आज रात को। उम्मीद पूरी है वुल्फ तैयार हो सकता है रात को। तो आप में से कौन बनने वाला है? ठीक भाई साहब भी बनेंगे, इनकी शक्ल देख रहे हो आप? थोड़ा सा लग रहा है मुझे ये जितनी शतारी वाली। What do you mean? What the fuck? This is like an insult, man. Sorry, this is like an insult. Yeah, it is what यार, वुल्फ बनना आपको पता है वो बना था अजय देवगन। अरे आपको ये बोलना चाहिए था ये टाइगर बनेगा। यार वुल्फ बना दिया आपने मुझे। ओके इस कदर भी ना इतरा के चलिए। You know, we are doing wrong things. We are playing this game. You should have heard. I will sing. You come in my concert. प्लीज बॉयज यार बहुत खूब। फिर से चेतन जी आजा, आपके लिए कबाब रेडी है। चेतन जी दारू विद कबाब। चेतन जी आप ये देख लो। मिस कर रहे हैं आप, कहाँ गए आप? मिस कर हम रहे दिल्ली देख रहे हैं, आप दिल्ली भागे। जोर जाएगा। भालू बहुत है। हाँ भालू देखा आपने? भालू बहुत है। अच्छा इस एरिया में भालू इतने नहीं, बहुत है। नहीं इस एरिया में जो ये वाला एरिया, सामने वाली साइड में इसमें जो है आपके लेपर्ड्स है, लेपर्ड तो बहुत है और भालू भी बहुत है। लेपर्ड्स 3 है, आइडेंटिफाइड लेपर्ड्स है 3 है इस एरिया में। हाँ। जो घूमते ये हैं। लो पानी है क्या? टाइगर्स कैसे पानी आइडेंटिफाई हो चुके हैं जो। फ्रेंड्स, मैं मेरे बच्चों का अरेंजमेंट दिखाती हूँ जो मैं करके लाई हूँ। तो ये मेरे प्यारे से बच्चे, ये देखिए, उनका खाना, उनका बेड, उनका केज, उनका लिटर बॉक्स, सब कुछ उठा के लाना पड़ा है दोस्तों। ये हैं छोटे छोटे लेकिन इनका तामझाम बहुत लंबा चौड़ा था। तो पूरे इनके इंतज़ाम के साथ आई हूँ। तो इनके साथ एक्सपीरियंस कैसा रहता है देखते हैं। They have a kitchen over here. Yeah. They have their pets over there. Now, just show them the pets. They have pets over there, which they're taking along with them, and they're going to sleep along with these pets. And then they have this, which they have created. चलता फिरता घर। This is a chalta firta ghar of hers. Yes. Yeah. Oh, awesome. This is like really nice. They have a small little temple also over here. Yeah. तो आज ये मौली किचन में क्या बन रहा है? आज एक नया कंटेंडर है, उसका नाम मेहुल है, और उसने बोला कि नहीं मैगी बनेगी। वैसे तो बहुत कुछ लाई थी, गोभी लाई थी, आलू लाई थी, घर की सब्जी भी लाई थी, पर मैं क्या करूं? मैंने कहा यार बाहर आके तो मैं खाना खाऊंगा नहीं घर का। क्यों? दाल सब्जी नहीं खानी। मैं क्यों खाऊंगा? मेरा भी तो घूमना है। तो अब मैं अपनी मैगी बनवा रहा हूँ। मुझे लगा यही बेहतर है भैया, मेरा शरीफ बच्चा। पहाड़ और पहाड़ पे अपने मैगी। पर मैंने कहा था कि सिंपल बनाओ, इन्होंने कहा नहीं बनाऊंगी तो मैं इसमें भी सब्जी तो डालूंगी। सब्जी तो इसमें भी डालनी थी। तो सब्जी पता, थोड़ी सी सब्जी तो चलेगी ना। ऐसे नहीं यार, मैगी का मतलब मैगी। नहीं ऐसे थोड़ी।
मसाला डालो और खाओ। नहीं, अब इससे सिंपल क्या होगे, थोड़े से तो थोड़ा सा कुछ ना किया तो फिर देखो जी, वो भी मैंने बनाया था, उनकी वीडियो बनाई है। Can I get up at 5 o'clock in the morning? रात को जाते इसकी हाँ जी, गुड नाइट गुड नाइट। तो शाम अच्छी गुजरी है दोस्तों। आज कुछ ज़्यादा खाने पीने के लिए नहीं किया। रीज़न हम लोग जब आए थे तो मैं अपने साथ कुछ घर से ही बना हुआ खाना लेकर आई थी, पर यहाँ पर अच्छे से हमने खाया पिया, गाने वाने खूब मस्ती मारी है दोस्तों। तो नज़ारे बेहतरीन लग रहे हैं और प्रॉपर्टी जहाँ पर हम रुके हैं बहुत खूबसूरत है। तो सुबह मैं देखूंगी और आपको भी दिखाऊंगी कैसी है। और ये ग्राउंड था जहाँ पर हम लोगों ने अपनी अपनी गाड़ियाँ लगाई थी और खूब अच्छा माहौल रहा दोस्तों। तो सुबह मिलते हैं आपसे एक बेहतरीन प्यारी सी लोकेशन में। गुड मॉर्निंग करूँगी आपको। तो गुड नाइट दोस्तों। So, गुड मॉर्निंग गाइस। और ये है फर्स्ट व्यू आज मॉर्निंग का, जहाँ हमने अपना कैंप लगाया है। तो बेसिकली हम अपने एक फ्रेंड के रिजॉर्ट में हैं। तो इसी के साथ पहले थोड़ा एक व्यू ग्लांस हो जाए इस रिजॉर्ट का। वाओ, कितने अच्छे से इन्होंने अपना गेट ही बनाया हुआ है एंट्रेंस का, और उसके साथ एक मिनी पूल। और ये एम्बियंस मेरे को एक पर्टिकुलर स्पेक्टेकुलर रिजॉर्ट की याद दिलाता है, कुछ कुछ वैसा ही। एंड कितना काम और सूदिंग, पूरा का पूरा नेचर का यूज करा हुआ है। सेमी फर्निश्ड एंड विद नेचर ब्लेंड। चलिए, अब सुबह हो गई है और अपने बेसिक वर्क स्टार्ट करते हैं, जो सुबह के काम है, कार्य काम है, ताकि हमारी शुरुआत सही रहे। तो अपने पहले ही सारे काम करके रख लेता हूँ। तो हम अपनी गाड़ी की ओर चलें और अपने काम स्टार्ट करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। मॉर्निंग कॉफ़ी इसके साथ इस पर
फ्रेंड्स, इस टाइम ये इतना खूबसूरत दिखने वाला जंगल रात को सच में बहुत डरावना हो गया था। और होता भी क्यों नहीं, ये सामने आप देख रहे हैं हट्स जरूर हैं और हम लोग रिजॉर्ट के इसके पार्किंग में हैं। लेकिन आप इस साइड देखिए, ये देखिए, तो सेफ्टी के नाम पर जीरो सेफ्टी है यहाँ। हम लोग अपने रिस्क पर थे और बिल्कुल जंगल के बीचों बीच है दोस्तों, तो चारों तरफ से कहीं से भी कोई भी कभी भी खतरा आ सकता था। चलिए, ये पैकअप ब्रेकफास्ट, आगे की कमेंट्री अपनी जुबानी से खुद बोलेंगी ये। स्टार्ट। नहीं, अभी तो स्टार्ट नहीं, खाना आने दो। अभी उनका मुंह बंद है। स्वादिष्ट गोभी का पराठा और चाय कल एंजॉय नहीं किया था, बल्कि मैंने आज कर दिया। तो अभी थोड़ा सा रिलैक्स है वो। वैसे आपको ऐसे 150 किलोमीटर आना हो तो आप तो घर से अपना ये तो आज हमारा ब्रेकफास्ट और लंच ना हो के आज हमने करा है ब्रंच, और वीडियो बनाने के चक्कर में हम थोड़ा हो गए लेट, क्योंकि मैं सो गया था। तो हो नहीं पाया, मैं दिखा नहीं पाया। हाँ, थोड़ा मिसमैनेज हो गया ये, पर कोई नहीं। अब हम अपनी शाम दिखाते हैं, तो उसकी शुरुआत अभी चाय से। ठीक। तो दोस्तों, निकल पड़े हैं हम लोग जंगल वॉक के लिए। मूड किया है सबका अभी के जंगल की सैर की जाए। और अराउंड 5 बज रहे हैं दोस्तों, और जितना मैं जानती हूँ ये टाइम थोड़ा सा रिस्की है। कहते हैं कि लेपर्ड, टाइगर, इन लोगों के निकलने का भी यही टाइम होता है। तो जंगल का मामला है, रिस्की है। 360 देखिए दोस्तों, साथ साथ जंगल की खूबसूरती, इसकी साइलेंस सिर्फ हम महसूस कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत जंगल है दोस्तों, बहुत ज़्यादा। और ये हमारा सनसेट हो चुका है। पर हर टाइम की अपनी एक व्यू होती है। किसी के बात होते होते जीना इसी का नाम है। एंगल पूरा क्या हुआ? मिले नदी के जंगले, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में, कोई जाने ना। मिले नदी के जंगले, नदी मिले सागर में, सागर मिले कौन से जल में, कोई जाने ना। जय अमरजी लाइव का लाइव तो जीरो करना था। तो दोस्तों, इवनिंग बहुत अच्छी रही, मस्त।
खूब अच्छे से खाया पिया है और खूब एंजॉय किया हम सब लोगों ने, बहुत ज़्यादा दोस्तों। तो आपने देखा भी, हमने दिखाया आपको कि कैसी हमारी इवनिंग गई। तो कल सुबह कोशिश रहेगी निकलेंगे, अगर हमारे कैंपर साथियों ने हमें जाने दिया तो। बट अपनी तरफ से कोशिश है कि 2 दिन हो गए हैं, एक छोटे से ट्रिप पर ही निकले थे दोस्तों। तो सुबह कोशिश रहेगी कि वापस जाएं और मिलते हैं आपको फिर नए ट्रिप पर। और तब तक के लिए शुभ रात्रि, मिलते हैं सुबह। गुड नाइट। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और आज का नज़ारा, आज हवा बहुत तेज चल रही है। आज है हमारा डे 2 और नेचर ने हमारा स्वागत किया है अपने इस बेहतरीन आर्ट वर्क के साथ। तो चलिए अब मॉर्निंग टी की प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे इसके बाद। और साथ ही साथ अब अपना सामान समेटने का टाइम आ गया है, जो हमने इतना सारा बाहर रखा हुआ है। अपने यूटेंसिल्स हो गए और अपना जो कूड़ा है उसे वापस अब डस्टबिन में डालेंगे। गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज की हमारी मॉर्निंग सच में बहुत ज़्यादा हटकर है। और वो हटकर क्यों है, ये देखिए दोस्तों, जहाँ मैं खड़ी हूँ और ये सामने ये जंगल और बीच में कोई दीवार नहीं है दोस्तों, कुछ भी नहीं। तो इस जंगल के बीच में से मैं आपको आज की सुबह का प्रणाम दे रही हूँ। स्वीकार कीजिए इन नज़ारों के साथ, जंगली नज़ारों के साथ। तो दोस्तों बहुत खूबसूरत है, यहाँ की हर चीज़ बहुत अलग है। सच में ये एक्सपीरियंस इतना ख़ास रहेगा मेरे लिए, मुझे नहीं मालूम था। तो ये यादों में रहने वाला है दोस्तों। और इतनी डेयरिंग मैं कर पाऊँगी, मुझे मेरे ऊपर बिलीव नहीं था। आप जानते हैं दोस्तों, ये सामने जो आपको रास्ता दिखाई दे रहा है, ये जो भैया जिनका रिजॉर्ट है वो बता रहे थे कि जब वो इसकी कंस्ट्रक्शन कर रहे थे फ्रेंड्स, तो टाइगर इसी रास्ते से डेली यहाँ आता था। तो अभी भी आता ही होगा शायद। तो दोस्तों सच में बहुत बहुत खूबसूरत, जितना खूबसूरत है, जितना सुख और खुशी दे रहा है, उतना ही डराता भी है। तो सब कुछ मिक्स यहाँ से एक्सपीरियंस लेकर जा रही हूँ और कोशिश रहेगी दोबारा आऊँ। और डेफिनेटली चेतन भी बहुत ललचाने वाला है और वो छोड़ेगा नहीं कि उसने कहना है कि मेरे को भी ये एक्सपीरियंस करना है। तो चलते हैं दोस्तों अभी आज यहाँ से, और कोशिश रहेगी कि दोबारा मैं आपको लेकर दोबारा यहाँ पे ज़रूर और जल्दी से जल्दी आऊँ। एक व्यू देखिए अच्छा सा जंगल का, फील कीजिए इसको आप मेरे साथ, क्योंकि अभी हम यहाँ से बाय बाय कहने वाले हैं इन नज़ारों को। तो चलिए दोस्तों चलते हैं यहाँ से। तो दोस्तों रुखसती का टाइम आ गया है, गाड़ियाँ सबकी लग गई हैं, हम सब तैयार हैं वापस चलने के लिए। हमने भी अपनी गाड़ी पैक कर ली है, तो निकलते हैं एक एक करके यहाँ से दोस्तों। तो अब हमने पैकअप कर लिया है और ये बहुत ही डिफरेंट और यूनिक तरीका का गेट है
अब इसको खोल के हम अपनी गाड़ी बाहर निकालेंगे और ये पैकअप है। अब चले घर की ओर।